राति जाक काश दिन जाक काश काश है बेले काशी खासिका बांती कर पकाउछि कहीं हूँ कौन ज्वर सह काश गोटे है लगातार काश बा पुराणा काश। पिलांका डाक्तर संकल्प टीवी रो माँ मानू सचेतन करने ये जो प्रयास एथिरे आपण माने आमको साहाय्य करुथुवारु बहुत धन्यवाद। आपण माने देखंतु बहुत बापा माँ को आपण माने जनातु से माने छुआंकर जत्न नेबे। आमर जदि प्रतिटी छुआ सुस्थ रहिला सेथिपई उत्तरदायी रहिबे तार जेजेमा तार आई एवं विशेषकर माँ ये तीन जन को नहीं आम छुआटी सुस्थ रहिबो। सेथिपई आपण मानू पिलांका डाक्तर तरफ बहुत धन्यवाद। आपण देखंतु सब्सक्राइब करंतु लाइक करंतु एवं आपणकर इच्छा अनुसार मतामत दियंतु बा प्रश्न पचारंतु। राति जाक काश दिन जाक काश राति जाक काश कहीं है मु कौन काली शोई पारि कि मो छुआ राति जाक काशुला राति जाक कहीं काशिला ना छुआ को बापा धरिकी स्कूटर बुले बापा धरिकी मटर बुले बापा बरजात्रे नेला बेले नसेई नसेई नहीं बापा घर जो सीमेंट कम होता से छिड़ा कर से धूली नाकरे लगिला नाकर म्यूकस मेम्ब्रेन फुलीगला पर छुआ निश्वास नहीं पारानी तेणु राति जो शोला छुआ पाटी बाटे निश्वास नाला पाटी बाटे निश्वास नेला बेले श्वास नली टे लाड़ गड़ीगला कि खे खे कासिक छुआ बसी पाला या हूँ राति जाक काश। दिन जाक काश कहीं हम दिन छुआ बुलिला कौटी धूप धुआं दिखाई कौटी मशा धूप धुआं दिखाई कौटी झुणा धुआं दिखाई कौटी चुली लगी आउ कौन गोटे जदि एलर्जी अच्छी पाचिला कदली हो बा कौन खाद्य हो खाई कि कौन औषधर एलर्जी होती दिन जाक काश हम। राति जाक काश दिन जाक काश राति जाक हुए नाक एलर्जी को दिन जाक हुए कौन खाद्य एलर्जी बा आजमा जो। आउ गोटे है ज्वर सह काश ज्वर हो 98 हूँ 98.4 है आमर छुआर नॉर्मल टेम्परेचर। आप केमी देखिए ज्वर काखेरे रखिकी देखिए थर्मोमीटर आउ पार्टी रखिकी देखिए ताल से बॉडी टेम्परेचर काखेरे जोटा गोटे डिग्री कम तादर गोटे डिग्री मिसेकी देखिए मल द्वारा देखले गोटे डिग्री फेडिकी देखिए आउ स्किन उपर रही स्किन थर्मोमीटर मिलूँ से कपाल उपर देखिए एतक टेम्परेचर जब 98.4 रु अधिका अच्छी ताहले सेटा हुए कहीं इन्फेक्शन केते दिन पर देखिए भूताणु जनित होते 3 दिन पर्यंत जीवाणु जनित होते 3 दिन अधिका हम केमी जानवे आप गोटे कागज टे नियंतु 4टा दाग मार गार मारतु टेबुल भाया करके सकाळ 6 दिन 12 संध्या 6 राति 10 टेम्परेचर लिखिकी रखु एवं ज्वर औषध खाईगले कमुची कि नहीं जानतु एवं जाइए डाक्तर को कहे आज्ञा एतिक बेले तुम टेम्परेचर थिला औषध देदेले कमी जाऊँ कौ औषध देले कमी जाऊँ ना अमुक औषध देले कमी केते डोजे दूसरी से सब आप मन रखिकी जी कौन देते कौन कम कर कौन कम कर डाक्तर जानिले से अनुसार आपको चिकित्सा करेंगे। मन रखता आपड़ केबे निजे डाक्तर होगा चेष्टा करेंगे कारण डाक्तर मैंने आज्ञा बहुत दिन पाठ पढ़ी आसमान एनालिसिस कर क्षमता अच्छी आपड़ गोटे पुराणा प्रेस्क्रिप्शन देखी एका दिन के प्रेस्क्रिप्शन पढ़ा डाक्तर होते ना मदर MBBS फादर MBBS होगी बसवे आ किसी लाभ हेनी मो छुआ मानकर क्षति हे तेणु दयाकोरी अनुरोध करुच्ची निजे डाक्तरी करने को चेष्टा करेंगे ना। बांती हवा काश है बेले काशी खासिका बांती कर पकाउछि कहीं हूँ कौन ना आमर जो खाद्य नली पाकस्थली के खोलला बेलू गोटे भल्व अच्छी से भल्वटा खाद्य नली आसी पाकस्थली पशिगला बंद हो जाए जदि माँ पानिया खाद्य देला कौन क्षीर देला छतुआ क्षीर देला है गोलैकि देला ग्राइंड करके देला ताले खाद्य सब पशिज एवं किसी समय पर ऊपर को उठिब
उपरକୁ उठला माने कौन हम ना पाकस्थली रे आमर अम्ल अच्छी सी लगिला खाद्य नड़ी सांगे लगिले क्षणी कौन हम काश हम ताकू कहती GORD गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज तेणु यहाँ हेल्ले काश हम आउ गोटे जिनस है साइनोसाइटिस बा नाक जदि कौन इन्फेक्शन थी ताल सेठू झरिक इन्फेक्शन हो पार आपणकर काश हो पार गोटे है लगातार काश बा पुराणा काश एक्यूट काश है तीव्र काश है 2 सप्ताह भीतर रहा जदि 3 सप्ताह रु अधिका काश रहा ताहले जानवे कौन सेटा है लगातार काश वंशगत डिफेक्ट हो पार आउ गोटे है खाली काश सेटा आपणकर इन्फेक्शन जो हो पार